जंगल के शेर को कोई ताज नहीं पहनाता, लेकिन फिर भी वो बादशाह ही रहता है और लोग उसे मानते हैं। बादशाहों में सबसे बड़ा बादशाह वही होता है जो बेताज बादशाह हो। जंगल के शेर को कोई ताज नहीं पहना, जंगल के शेर को कोई ताज नहीं पहनाता, लेकिन फिर भी वो बादशाह ही रहता है और लोग उसे मानते हैं। बादशाहों में सबसे बड़ा बादशाह वही होता है जो बेताज बादशाह हो। जंगल के शेर को कोई ताज नहीं पहना।